फायदा है कि झटपट खाना बना लीजिए, लेट होगा तो बच्चा का खाना बना के दीजिए, चाहे पानी गर्म करना है, दूधे गर्म करना है, कि लेट उठ होगा हर खाना बना लेते हैं, बीमारी से दूर रहते हैं, धुआं नहीं लगता है। फिर बच्चा के स्कूल जाने के लेट होता है तो खाना हर झटपट हो जाता है। ये सुविधा से पहले कि नहीं रहता था लोग भूखे मर जाता था। ये कि गैस मिला तो सुविधा है हर चीज़ के, लोग भूखे पेट नहीं सोता है। गरीबों के लिए सबके लिए निकाली हूँ, तो इसके लिए धन्यवाद।